लूसी लूसी ले आजा आजा आजा। मैं बनाऊंगी। गुड गुड। वो तो दांत भी काटो उसमें। इसका लोग कितना है? हाँ। इसका लोग। लूसी सब्सक्राइब कीजिएगा इस जिंगल वाला आफ्टरनून लूसी मेरे पास। महीने मेरे पास। ये बात है मेरे पास। ससुर जी से इसका लोग कितना है? एंड बनाओ मैं अपने दोस्त के लिए मददगार ढूंढ लिया। आप फिक्र मत कीजिए, मेरा घर नजदीकी है। अब उठाइए, चलिए। लूसी आजा आजा कम यार। गुड। पापा फोन कर तुम पूछता।